ओके गाइस, तो वहाँ पे जो है कैमरे की बैटरी डाउन हो गई थी, तो मैं चार्ज करके उसको दूसरी लोकेशन पे ले आया ऑफ रोडिंग करने के लिए। ओ भाई, और अब मुझे पता चल रहा है यहाँ पे यार इसको आ रहा है मज़े चलाने में। KTM होती तो आफत आ गई होती, और अभी तो अली इसको उछाल रहा था, मैं तो फिर भी आराम से चलाऊँगा। ओके, अब मुझे थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है इसको हैंडल कैसे करना है। थोड़ा सा यार गए यार, ये सरफेस कुछ ज़्यादा ही ख़राब है, ऑफ रोड करने आना नहीं है। तो गोबर बहुत है, तो नीचे पैर रखा तो गए। ओके, बहुत ज़्यादा ऑफ रोड, बहुत ज़्यादा ऑफ रोड हो साहब, कहीं जा रही है। हमारे टर्न समझ में आ रहे हैं एग्जैक्टली लेना कैसे है। और वो अली कुछ तो कर रहा है मेरी ड्यूक लेके। क्या यार, मैंने सोचा था मैं उछालूंगा, बट कोई बात नहीं। एक काम करते हैं, वो ज़रा सा वहाँ पे एक पैच है, उस पर कोशिश करते हैं उछालने की एक बार। ना, क्या कर रहा है मेरी बाइक लेके। ओके, बंद हो गई। Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. So it's time to head out of this place, और यहाँ से निकलते हैं। कहीं ना कहीं आसपास रेलवे ट्रैक है, ट्रेन की आवाज़ आ रही है। I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry. ओके, तो अब मैं ऑफ रोडिंग में थोड़ी बहुत चला पा रहा हूँ मैं। ओ भाई, गाड़ी सामने आ गई। काफ़ी हद तक मैंने संभाल ली बाइक। उतरी नहीं, और यहाँ से निकलते हैं। ओके, सो वील डू स्लाइट ऑफ रोडिंग हियर ऑल्सो। और मेरे को हमेशा से यहाँ पे यार एक्सपल्स चलानी थी।
तो एक बार ज़रा ट्राई करते हैं ये भागती कितना है यार हाईवे वगैरह पे। और पकड़ ले 100, 104, 105 बस। इससे ऊपर नहीं भगाने वाला है बिकॉज सस्पेंशन बहुत ज़्यादा बाउंसी है और रोड पे इसकी परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं है। और ये लोग वहाँ खड़े हैं। गाड़ी आ रही है। तो ये थी यार हीरो की एक्सपल्स 200 BS4 है ये। और इस पर ऑफ रोडिंग करके काफ़ी मज़ा आया। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा आपको पता है क्या करना है, लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। हिमाचल वाली सीरीज़ नहीं देखी तो जाके देखना यार। इट्स अ बॉय सैफ मोटोव्लॉग साइनिंग ऑफ फ्रॉम दिस वीडियो। टाटा बाय बाय।